हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं विवेक नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। हर खुशी तुम पर कुर्बान कर देंगे, हर खुशी तुम पर कुर्बान कर देंगे। आए हमारे प्यार में कोई कमी तो कह देना, आए हमारे प्यार में कोई कमी तो कह देना। इस जिंदगी को आखिरी सलाम कह देंगे, इस जिंदगी को आखिरी सलाम कह देंगे।